Good morning, all. We will start with a very useful topic, I'll say, and very important topic as far as your life is concerned. It is introduction to operations and supply chain management. Whatever products we use in day-to-day life, or whatever services we use, Maybe you are coming to institute, you are visiting to doctor, you are using toothbrush in the morning, you are driving your vehicle. Everything comes under this topic. And its production, we need to see in detail how it takes place and what all things as a operations manager or supply chain manager, we need to take care of. Now, in this first topic, these two subtopics we are going to cover. One is introduction to operations and supply chain, and then second one is quality. What we mean by quality and how we can improve the quality in operations. We will be studying concepts, significance and functions of operations and supply chain, its evolution. Then we will check with logistics and physical distribution and physical goods and service perspective. And later on, we will see customers' view and manufacturers' view of quality, then TQM and lean management, its impact on competition, ethical environment issues, and supply chain functions. So, in the beginning, we need to understand what is operations management. It may be a bit difficult to digest to you all, but then don't worry. Again, this topic is very easy. Operation management refers to the planning, coordination, and control of all activities concerned with conversion of input into output. So what we do here is we talk about input. Input as raw material, we talk about 4M, men, machine, material, and money. And this 4M helps us to give us the product. But there is input processing we do, and we get the output. So this is input processing output. And whatever output we get, this complete box comes under operations management. So there it constitutes planning, it constitutes coordination, and it constitutes controlling. Controlling comes in later part where we talk about quality. Now, what are the inputs? I have already told you: raw material, energy, labor, machinery, and other productive resources. Means, if you remember, 4M: men, machine, money, and material. These inputs are transformed into output through an appropriate system. Design planning control output comprises products and services. So we are going to understand the different aspects of operations management in this. Now, if you check this left hand side, you can see input, material, capital, labor, energy, and through manufacturing process, what we get is product or services, input conversion subsystem into outputs. But what exactly it is? It is a transformation system where inputs are converted into outputs. And this is not one step. It is step-by-step conversion of one form of material into another through a chemical, mechanical processing to create or enhance the utility of the product or services. Now, what I mean by utility? See, if you look at the raw material for toothbrush will be simple granules of plastic, simple granules of PVC, polyvinyl chloride. It's a chemical compound. Now, if you look at that chemical compound, it looks like a grain, what we eat. So it looks like a grain and it is of no use to you. But then the same PVC or the granules of PVC, when it is put into machine, it is converted into liquid form by heating it, and then we convert that liquid form into different forms of tooth
brush. So whatever you buy from a market, it is directly a product, or you get a service. Whatever I am giving you right now is a service. So services are intangible, whereas products are tangible. But then both of these comes under manufacturing or operations management, right? So you have to remember there are inputs of raw material which is processed through chemical or mechanical process to enhance the utility of that raw material, and from that we get products or services. Now, before this, I would like to show you a small video which will help you to understand. What operations management is. Okay, let's do this. Today I'll talk about operations management. In our day-to-day lives, we routinely deal with both physical goods as well as services. But where do these products or services come from? This is where operations management comes into play. Looking closely at the production of such goods, we're able to take a peek inside the black box, which is the production process. Operations management can be defined as the management of the entire process that transfers inputs into outputs. Outputs are said physical goods or services. Inputs can be material, manpower, and machines. Here's an example from the car industry. The material, metal in this case, is supposed to be reshaped by a machine. This machine, a press in our example, is operated by a machine operator. The metal thus becomes, through the transformation process, a finished component, which is assembled on a car as the output of this process. A central aspect of operations management is the improvement of the transformation processes, which can be accomplished by concepts such as total quality management, Kanban, or total productive maintenance. So yes, that is operations management, a glimpse of operations management. Now we will check the history part of operations management. I hope screen is visible. Yes, sir. Yes, sir. And when I played the video, the voice was also visible, audible, right? Yes, sir. Yeah. So it all started in the year 1770, where Industrial Revolution took place. Now, initially, what might have happened that we need to check. Like, in that year, everything was done with hands and raw material was available. So whatever was there, we used to do it with our own hands. But later on, different scientists put their brain into these processes, and they tried to convert these processes into mechanical processes. Haath se kaam hota tha, haath se phir hum log dheere dheere machine ki taraf gaye, ab hum log pura ka pura आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बात करते हैं. सो देयर आर डिफरेंट स्टेजेस. इनिशियली जब शुरू में काम होता था तो देयर वर नो टूल्स एज सच अवेलेबल. सो व्हाटएवर टूल्स पीपल यूज्ड टू गेट थ्रू स्टोन्स और मे बी थ्रू बाय मेल्टिंग आयरन एंड देन दे यूज्ड टू कन्वर्ट दैट आयरन इनटू सम डिफरेंट टूल्स. बट ये सब चीजें प्रोसेसिंग जो होता था वो हाथ से हुआ करता था, राइट? So it was understood that it is handicraft level until a revolution took place in 1764. And what was it? It was James Watt who invented steam engine and advanced the use of mechanical power to increase productivity. Now, the moment we get the steam engine, you try and understand
हाथ से काम कर रहे थे, इमीडिएटली हाथ से काम होते होते वो धीरे से प्रोडक्शन मशीन पे चला गया. नाउ व्हाई वी आर डूइंग दिस और व्हाट इज द कोर ऑफ ऑपरेशंस मैनेजमेंट, ये करने की जरूरत क्यों है? बिकॉज वी नीड टू फुलफिल डे टू डे रिक्वायरमेंट्स. नाउ इन अ डे यू हैव डिफरेंट डिमांड्स. अगर आपने पूरे दिन में देखा होगा तो हाउ मेनी प्रोडक्ट्स यू यूज, देयर आर हंड्रेड्स ऑफ प्रोडक्ट्स व्हिच यू यूज इन अ डे. एंड टू प्रोवाइड दीज प्रोडक्ट्स इट टेक्स लॉट ऑफ एफर्ट्स. अब ये एफर्ट्स, जब आपको ये प्रोडक्ट चाहिए उस समय अगर आपको ये प्रोडक्ट नहीं मिलेगा तो वॉट एवर एफर्ट्स द ऑपरेशंस मैनेजमेंट इज पुटिंग ऑल विल गो इनटू वेन. इट मींस प्रोडक्ट चाहिए आपको, इसका मतलब जैसे ही आपने प्रोडक्ट के बारे में सोचा यू इमीडिएटली रन टूवर्ड्स अ शॉप एंड यू आफ्टर पेइंग मनी यू बाय दैट प्रोडक्ट, राइट? बट अगर वो प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल नहीं रहेगा तो वॉट विल हैपन, यूर फ्रस्ट्रेशन विल इंक्रीज. It means you as a customer will not be satisfied. So, यहाँ पे operations management में we need to take care of all the customers. Now, why we are doing it? We are doing it to generate the profits. So, any organization getting into these things like conversion of inputs into output is only because of profits which they would like to earn from the market. So, core is profit. If you understand why profit is important and how profit is made in the market, when there is a competition, you immediately cannot start gaining the profits. To gain the profit, you need to put a lot of efforts. But by simply increasing the price, the profits will not be there. Again, the same theory is there. It is a theory of perfect market or pure market, where a slight increase in the price will directly lead to demand becoming zero for your product. So, यहाँ पे अगर हम लोग price बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो मेरे product का demand जो हो जाएगा zero. And I want to crib it. मुझे profits भी चाहिए और मेरे demand highest level पे होने चाहिए. उसके लिए मुझे प्रोडक्ट टाइम पे देना पड़ेगा, उसके लिए मुझे प्रोजेक्ट प्रोडक्ट क्वालिटी में बना के देना पड़ेगा, उसके लिए मुझे प्रोडक्ट लोएस्ट कॉस्ट पे रखना पड़ेगा. इन सब चीजों को ध्यान में रख के वी टॉक अबाउट ऑपरेशंस मैनेजमेंट. बट देन ऑपरेशंस मैनेजमेंट हम लोगों ने इसको काफी लेट कहा. पहले इसको हम लोग प्रोडक्शन मैनेजमेंट ही कहते थे बिकॉज वी यूज टू प्रोड्यूस समथिंग, वी यूज टू प्रोड्यूस. सो इट स्टार्टेड फ्रॉम स्टीम इंजिन. देन लेटर ऑन इन 1798 Eli Whitney found and introduced the concept of standardized parts and interchangeable parts. Now, what is standardized part or interchangeable parts? We use tube lights in our house or we use razor to shave, right? आपको ये दोनों चीजें पता होगी. जब आपका या फिर you might have seen a cell or a battery in your watch. वॉच, हैंगिंग वॉच जो हम लोग अपने घर में लगाते हैं, व्हेनेवर दैट वॉच स्टॉप्स आप लोग क्या करते हो? दुकान में जाते हैं, आप लोग एक पर्टिकुलर सेल मांगते हैं और वो सेल या फिर वो बैटरी लेके आते हैं और अपने वॉच में लगा देते हैं, राइट? कभी ऐसा हुआ है कि आप लोग जो बैटरी लेके आए हैं या वॉच लेके आए हैं या फिर जो आप लोग रेजर का ब्लेड खरीद के लाए हैं या फिर आप लोग जो ट्यूबलाइट खरीद के लाए हैं वो उसमें बैठ नहीं रही है, या तो वो साइज में ज्यादा है या तो वो साइज में छोटा है? ऐसा कभी हुआ है क्या? नहीं हुआ है. सो कभी नहीं हुआ है, राइट? व्हाई इट हैज नॉट हैपेंड? बिकॉज़ ऑफ दिस, बिकॉज़ ऑफ द वर्ड स्टैंडर्डाइज्ड. सो व्हाट हैज हैपेंड इज दे हैव स्टैंडर्डाइज्ड एवरीथिंग. जो भी पार्ट्स हैं वो एक पर्टिकुलर साइज के ही होंगे एंड दिस स्टैंडर्डाइज्ड थिंग्स हैव बीन अडॉप्टेड बाय ऑल द प्रोडक्शन यूनिट्स थ्रू आउट द वर्ल्ड, राइट? हम लोग ISI मार्क के बारे में बात करते हैं. आपने देखा है काफी सारी चीजों पे ISI लिखा रहता है. Yes. Yeah. Yes, sir. ये चीजें रहती है स्टैंडर्डाइज्ड. इट मींस द ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर जो रहते हैं OEM कहते हैं हम लोग उनको, वो लोग किसी चीज का एक स्टैंडर्ड साइज डिक्लेयर कर देते हैं एंड ऑल अदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स और ऑल अदर पीपल हु आर ट्राइंग टू कॉपी दैट प्रोडक्ट विल यूज द सेम साइज. सेम साइज, उसमें mm के भी डिफरेंस नहीं होना चाहिए एंड दैट इज कॉल्ड एज स्टैंडर्डाइज्ड पार्ट.
So in 1798, standardization took place. And then, using the same concept, fire alarms, clock, watches, sewing machines, they started manufacturing. Ab iske baad immediately in 1800s, first train Richard ने invent किया था, and उसके बाद फिर हम लोगों ने देखा था first steam boat in 1807. I'm just talking about history. ये आपको मैं glimpse दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि how it has developed. But industrial revolution है क्या? It is a transformation of society from peasant and local occupation into a society with worldwide connections in terms of great use of machinery and large scale commercial operations. एक घर में हाथ से पहले लोग कुछ चीजें बनाते थे, जिसको हम लोगों ने transform किया worldwide business में, एक commercial operation में. इसमें हम लोग ने क्या introduce किया? We introduced machinery, we introduced technology, and that was the first step of factory system. So ghar se leke jo factory bani hai, isme kafi saal chale gaye aur fir hum logon ne ye sab dekha. Then later on we started talking about skilled laborers. Jab factory bani to hum logon ko skilled labor ke bare mein zyada jankari uthani padi, because to manufacture anything the people who can operate these machines were very few, और जो भी operate करते थे वो skilled labor कहलाते थे, और जिन्हें नहीं आता था वो unskilled labor रहते थे, वो सिर्फ raw material उठाना, work in progress का material उठाना या फिर stores में लेके रखना, all these things they used to do, right? So from the moment the factory concept started, the skilled labor concept also started. Now in 1832, you might have heard Charles Babbage name, engineer. He was a mathematician and engineer. What he did is he started talking about division of labor. And what is division of labor? Division of labor is same as what I was talking. We can differentiate the labor available. जो भी manpower हमारे पास है, we can differentiate these manpower into skilled labor and unskilled labor. तो ये differentiation था, वो दिया हम लोगों को Charles Babbage ने in 1832. Now, in the earliest day of manufacturing, goods were produced using craft production, highly skilled workers conducting simple, flexible tools to produce small quantities, customized goods. ये हुआ था जब factory system शुरू हो चुका था. Now, हम लोगों ने इसमें एक और कंसेप्ट उस समय देखा, that was division of labor, जो मैंने अभी आपको बताया. Worker who continually performed same task, they would gain skill and experience, saving time or avoiding loss due to changing jobs. Workers' concentration on same job increased would lead to the development of special tools and techniques for faster and easier task. Now डिविजन ऑफ लेबर में ऐसा हुआ कि जो काम एक लेबर कर रहा था फ्रॉम सो मेनी इयर्स, मे बी 5 years 10 years, ही स्टार्टेड गेनिंग स्किल. आप लोगों ने देखा होगा, व्हेनेवर यू ट्राई एंड डू समथिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, वो उसमें थोड़ा सा गलती हो जाता है. कुछ भी चीज ले लीजिए, मे बी आपको एक नेल वॉल के अंदर पुट करना है, राइट? अब एक नेल आपको वॉल के अंदर पुट करना है, मीन्स फॉर दैट यू नीड टू ऑपरेट अ ड्रिलिंग मशीन. अब ड्रिलिंग मशीन को कनेक्शन में लगाने से लेके दीवार में एक होल करना है, उसमें एक नेल डालना है, एंड देन यू नीड टू हैमर इट, राइट? एक छोटा सा प्रोसेस वी आर टॉकिंग अबाउट. बट फर्स्ट टाइम ऐसा होता है कि हम लोगों से वो जहां पे होल करना रहता है वहां पे होल होता नहीं है, या फिर होल काफी बार हम लोगों ने जो ड्रिल बिट लगाया रहता है वो बड़ा हो जाता है, इसलिए होल बड़ा हो गया, या फिर नेल जो हम लोगों ने यूज किया था वो काफी छोटा था, जो पर्पज था वो सॉल्व नहीं हुआ. तो ये सब चीजों से जो गलतियां होती है, इससे जनरेट होता है वेस्ट. अब ये हमारे घर का है, इसीलिए हम लोगों को ये छोटा सा माइक्रो लेवल पे कुछ नहीं लगता है. बट देन व्हेन वी सी इन अ मैक्रो लेवल इन अ इंडस्ट्री, सपोज देयर आर 100 पीपल वर्किंग ऑन अ सेम टाइप ऑफ मशीन्स, और सब लोग एक एक गलती करते हैं और एक एक प्रोडक्ट उसकी वजह से रिजेक्ट हो जाता है. सो व्हाट विल हैपन इन अ डे, 100 नंबर्स ऑफ प्रोडक्ट has been rejected. Hundreds means क्या हो गया?
उसके लिए जो रॉ मटेरियल वी हैव यूज्ड दैट हैज गॉन इनटू वेन, उसका लॉस कंपनी को डायरेक्टली हो जाता है. इसीलिए दे स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट डिवीजन ऑफ लेबर इनटू स्किल्ड एंड अनस्किल्ड. और उन्होंने ये देखा कि द पर्सन हु इज वर्किंग फ्रॉम सो मेनी डेज ऑन अ सेम मशीन और सेम टाइप ऑफ मशीन ही स्टार्टेड गेनिंग द स्किल्स. उससे गलतियां कम होने लग गई, उससे लॉस कम होने लग गया. तो वहां से फिर वो डिवीजन ऑफ लेबर का एक कंसेप्ट आया एंड विच वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, जो आप लोग एचआर में भी पढ़ते रहेंगे. Have you read this in HR, Human Resource Management? No, sir. Till now, no. Acha, acha. And then in 1911, the principles of scientific management comes into picture. Now, usme bhi kafi sari cheeze thi, jaise principles of motion economy by Frank. Then Henry Gann. Henry Gann ne kya kiya? Scheduling and chart designing for system. Now, what is Gantt chart? इट इज ऑल्सो हेनरी गैंग ने जो भी चार्ट बनाए उसको गैंग चार्ट कहते हैं. गैंग चार्ट क्या था? स्केड्यूलिंग एंड चार्ट डिजाइनिंग था. जैसे आप लोग अपना टाइम टेबल बनाते हैं कि 24 आवर्स जो रहेंगे हाउ आई एम गोइंग टू यूटिलाइज दिस और वट एवर टाइम टेबल यू गेट फ्रॉम द इंस्टीट्यूट फॉर योर डिफरेंट लेक्चर्स. ऐसे ही हेनरी गैंग ने चार्ट बनाए फॉर प्रोसेस, फॉर एनी प्रोसेस, राइट. सपोज टूथब्रश के बारे में हम लोग बात कर रहे थे. So starting from taking granules to a complete toothbrush, इसके बीच में जितने भी चीजें थी उसने उसको अलग अलग compartments में divide किया on a sheet of paper and then उसमें timing लिखना शुरू कर दिया कि to melt the granules it takes 30 minutes, then from lifting that liquid and pouring it into different molds it takes 20-25 minutes. ऐसे जो charts थे उसको हम लोग कहते थे गैंग चार्ट. गैंगचार्ट आज भी यूज होता है टू चेक द प्रोग्रेस ऑफ एनी प्रोडक्शन, राइट. एंड देन वी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी. इट मींस सोचने की कोशिश कीजिए, पहले प्रोडक्शन होता था एक छोटे से घर में जहाँ पे काफी सारी गलतियां भी होती होगी, काफी सारा लॉस भी होता होगा, बट वो एक माइक्रो लेवल पे था इसलिए नोबडी हैज गिवन एनी इम्पोर्टेंस टू इट. But later on, what has happened is people have started giving it importance. Why? Because ये सब convert हो गया एक बड़ी सी factory में. वहाँ पे हम लोगों ने organizational efficiency के बारे में भी बात करना शुरू कर दिया. क्यों बात करना शुरू कर दिया? Because जैसे-जैसे demand बढ़ने लगा, product की demand जो बढ़ रही थी, उसको fulfill करना बहुत important हो गया था, and which was not anybody's cup of tea. उस समय factories काफी कम थे. जैसे जैसे लोगों को पता चला कि दीज प्रोडक्ट्स आर अवेलेबल इन द मार्केट, इसका डिमांड बढ़ने लग गया. डिमांड बढ़ने लग गया मीन्स फैक्ट्रीज को उतना ज्यादा प्रोडक्ट जनरेट करना पड़ा. अभी उतना ज्यादा प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करना है मीन्स वी रिक्वायर दैट मेनी अमाउंट ऑफ रॉ मटेरियल. नाउ रॉ मटेरियल ऑलवेज इज स्कैर्स, विच यू हैव ऑलरेडी लर्नड इन इकोनॉमी, राइट. अब ये स्कैर्स रॉ मटेरियल से हम लोगों को ये डिमांड फुलफिल करना है मीन्स इट्स अ डिफिकल्ट टास्क. इसको ये करना है तो हम लोगों को इसमें काफी सारी चीजें जो है जो वेस्ट कहलाती है उसको हम लोगों को कम करना पड़ेगा. एंड देन द ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी विल इंक्रीज, राइट. लॉसेस कम होंगे तभी आपके नंबर ऑफ यूनिट्स, जैसे मैंने आपको बताया एक मशीन पे एक लेबर गलती करता है और एक यूनिट खराब हो जाता है. ऐसे ही 100 मशीन्स आर देयर, 100 यूनिट्स आर वेस्टेड इन अ डे. अगर ये 100 यूनिट वेस्ट नहीं होते तो हम लोगों का जो आउटपुट है दिन का वो 100 से बढ़ जाता, यस और नो, राइट. सो दिस इज कॉल्ड एज ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी. सो टू मिनिमाइज द वेस्ट डिफरेंट टेक्निक्स दे स्टार्टेड इनकॉर्पोरेटिंग इनटू प्रोडक्शन. नाउ इन सबको सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस करने वाली जो टेक्नोलॉजी थी वो थी जापानीज टेक्नोलॉजी. जब जापानीज मैन्युफैक्चरर्स मार्केट में आए तो दे कम विद देयर ओन थ्योरीज एंड प्रिंसिपल्स. उन लोगों ने हम लोगों को इतनी सारी चीजें सिखाई, हम लोगों को इन द सेंस द होल वर्ल्ड. दे आर सो परफेक्ट इन देयर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस कि हम लोगों ने उनसे कुछ चीजें कॉपी करनी शुरू की. अब एक सबसे इजी टर्म या सबसे नॉर्मल टर्म विच वी नॉर्मली हियर इन सो मेनी टाइम्स इज जस्ट इन टाइम. आप लोगों ने सुना होगा, आप लोगों ने लीन मैन्युफैक्चरिंग के बारे में सुना होगा, एजाइल मैन्युफैक्चरिंग के बारे में सुना होगा, या फिर क्वालिटी कंट्रोल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा. ये सिर्फ चीजें सुनी हुई है आपने, यू डोंट नो द एग्जैक्ट मीनिंग ऑफ दिस, राइट. बट ये चीजें, ये जो टर्म्स है ये कहाँ से आए हैं?
काइजेन के बारे में आपने सुना होगा, काइजेन, क्वालिटी सर्कल्स, ये सब चीजें, क्वालिटी सर्कल डेफिनेटली यू आर गोइंग टू लर्न इट। यस, सो ये सब टर्म्स जो है ये हम लोगों को जापानीज मैन्युफैक्चरर्स ने बताए कि इसका मतलब क्या रहता है, विच वी आर गोइंग टू लर्न इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम। सो जस्ट इन टाइम प्रोडक्शन, क्वालिटी रेवोल्यूशन, कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट, ये सब चीजें हम लोगों को जापानीज टेक्निक्स ने सिखाना शुरू कर दिया। अब जब हम लोगों ने ये सब सीखा तो हम लोगों ने उनसे और ज्यादा चीजें सीखने की कोशिश की, एंड दोज वेयर रूल्स ऑफ प्रोडक्शन। रूल्स ऑफ प्रोडक्शन में हम लोगों ने उनसे मास प्रोडक्शन टू लीन प्रोडक्शन सीखा। नाउ इन द बिगिनिंग इटसेल्फ लेट मी गिव यू अ क्लियर आइडिया अबाउट व्हाट इज लीन, LEAN, लीन मैन्युफैक्चरिंग का मतलब क्या होता है। In any process, when we start eliminating the waste, that process is called as lean manufacturing process or lean production. आपको समझ में आ गया? अभी आपके exams हैं. Suppose your exams are declared from 20th of this month. Today is 11th, right? You left with only 10 days, including today's day. Now, in 10 days, you need to learn maybe 9 to 10 or 12 subjects or 12 courses, right? So how you are going to utilize your time? 24 by 10 days, right? 24 into 10, you will get number of hours available. Now you will start dividing your number of hours into different activities. Ab maan lijiye ki every 1 hour you are getting a call from your friend for 5 minutes, 10 minutes you are talking. Different friends are there and they are calling you. And in a day, there are 15 calls. And 15 calls means 10 minutes ka call hai. So you are losing 150 minutes in a day. 150 minutes means 2 hours and 30 minutes, right? So ye jo loss hua hai aapko, iski wajah se jo aapka output rahega exams mein, aapki jo efficiency rahegi for exam will definitely going to reduce. It means you will get less marks. Why? Because your reading time has been wasted in talking to your friends in a day. 150 into 10 days. आप समझ रहे हो? When we talk about macro level, वो उतना बढ़ने लगता है. So ये जो waste रहता है, we need to reduce this waste. Now you will start understanding. अरे why whatever marks I've got are very less. जब आप ये क्वेश्चन अपने आप से पूछोगे तो यू विल कम टू नो दैट आई कुड नॉट स्टडी द कंप्लीट कोर्स आउट ऑफ 5 चैप्टर्स आई कुड रीड ओनली 3 चैप्टर्स और 4 चैप्टर्स और 3.5 चैप्टर और मेरे को टाइम नहीं मिला कि लास्ट का 1 चैप्टर और 1.5 चैप्टर आई कुड स्टडी एंड बिकॉज ऑफ दैट आई कुड नॉट आंसर ऑल द क्वेश्चंस एंड आई गॉट लेस मार्क एंड दिस इज द केस फॉर ऑल द कोर्सेस राइट सो दिस इज लॉस द मोमेंट यू स्टार्ट थिंकिंग यू स्टार्ट गेटिंग द आंसर ऑल्सो अच्छा अब मेरे को ये डेढ़ जो चैप्टर था या 1.5 चैप्टर था आई कुड नॉट रीड व्हाट वाज द रीजन टाइम कम हो गया अब ये मेरा टाइम कम क्यों हुआ टाइम तो सफिशिएंट था बट टाइम मेरा वेस्ट कहाँ हो गया आई स्टार्टेड कॉलिंग माय फ्रेंड्स और मे बी आई वाज बिजी इन चेकिंग माय व्हाट्सएप मैसेजेस राइट ये वेस्टेज जो था ये वेस्ट आपको पता चल गया नाउ वंस यू अंडरस्टैंड वेयर द वेस्टेज इज यू स्टार्ट एलिमिनेटिंग इट So for next semester, you will take care ki phone calls कम कर दोगे या फिर आपको कॉल का पता ही ना चले ऐसा कुछ करने के लिए आप लोग अपने मोबाइल फोन को म्यूट कर दोगे एंड यू विल स्टार्ट सेविंग टाइम द मोमेंट यू स्टार्ट सेविंग टाइम योर टाइम अवेलेबल टाइम इंक्रीजेस अवेलेबल टाइम इंक्रीजेस मीन्स योर आउटपुट स्टार्ट्स गेटिंग इंक्रीज इट मीन्स आपका एफिशिएंसी बढ़ गया आपका एफिशिएंसी बढ़ा मीन्स यू स्टडीड द कंप्लीट कोर्स वेरी वेल एंड यू परफॉर्म वेरी वेल इन द exam and you get good marks. एक simple मैं process के बारे में आपको बता रहा हूँ. Same happens with organization also. तो वहाँ पे जितने भी waste रहते हैं, वो organization में waste कैसे रहते हैं? आप machine पे काम कर रहे हैं, machine पे काम करते करते आप पानी पीने के लिए चले गए, आप लोग washroom के लिए चले गए, आप लोगों ने जो machine के parts रहते हैं, वो बदलने के लिए आप लोगों को जो time लग रहा है, वो होना शुरू हो गया. तो ये जो भी चीज़ है, change over time, washroom time, maybe lunch time, tea time, ये जितने भी टाइम होते हैं ये सब वेस्ट रहता है इन सबको जैसे जैसे हम लोग कम करेंगे वैसे वैसे हमारा आउटपुट बढ़ने लगता है राइट एक मशीन मेरे पास अवेलेबल है मेरे पास दिन में 24 ही घंटे है मैं उस मशीन को सिर्फ 24 ही घंटे यूज कर सकता हूँ आई कैन नॉट यूज दैट मशीन बियॉन्ड 24 आवर्स
That is the limitation and that is called as constraint, right? अब इस constraint में ही मुझे काम करना है. 24 घंटे से ज्यादा मैं time तो बढ़ा नहीं सकता. Machine तो मेरे पास सिर्फ 24 घंटे के लिए available है. अब इस 24 घंटे में मैं जितना ज्यादा मशीन से प्रोडक्शन निकालूंगा उतना ही मेरे को आउटपुट मिलेगा, उतना ही मेरा प्रॉफिट बढ़ेगा, राइट? अब दिन में अगर मुझे 100 यूनिट्स उस मशीन पे बन रहे हैं, आई विल सी टू इट कि वो 100 का 110 यूनिट हाउ आई एम गोइंग टू प्रोड्यूस, और मे बी फ्रॉम 110 हाउ आई विल इंक्रीज इट टू 125, एंड दिस इज कॉल्ड एज कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट, राइट? विद दिस कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट हम लोगों को एक और चीज पे ध्यान देना पड़ता है कि जितना हम लोग फास्ट काम करेंगे उतना ही शायद हमसे गलतियां भी बढ़ेगी. द मोमेंट वी स्टार्ट मेकिंग मिस्टेक्स द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट विल स्टार्ट getting disturbed. आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ये सब चीजें slowly develop हुई है, with a fortnight नहीं हुआ है. जो भी quality product, you are using a cell phone, right? We are now talking about Zoom. ये Zoom जो भी बना रहेगा ये एक दिन में नहीं बना रहेगा. इसमें काफी सारे mistakes रहेंगे जो हम उन्होंने in a span of time improve किए रहेंगे. वैसे ही production का भी ऐसा हुआ था. So they started concentrating on continual improvement एंड क्वालिटी कंट्रोल, राइट? फिर ये सब होने के बाद उनको एक चीज और समझ में आई कि अभी प्रॉफिट इंक्रीज होने के लिए स्कोप नहीं रहा है. आप लोगों को आर यू विद मी? यस सर. यस सर. ये सब चीजें तो हो गई. अब उन्होंने कंटिन्यू इम्प्रूवमेंट कर दिया, क्वालिटी इंप्रूव कर दी, प्रोडक्शन तो उन्होंने बढ़ा दिया. अब अगेन अ प्रॉब्लम इज नाउ मुझे और प्रॉफिट चाहिए. अब मुझे और प्रॉफिट चाहिए मतलब ये प्रॉफिट आएगा कहां से? रिमेंबर यू कैन नॉट इंक्रीज द प्राइस ऑफ प्रोडक्ट हैपहज़ार्डली इन द मार्केट. नाउ व्हेन आई वांट मोर प्रॉफिट, मुझे अब इसके लिए क्या करना पड़ा? मुझे और काफी सारी चीजों पे ध्यान देना पड़ा जहां पे मैं प्रॉफिट बढ़ा सकता हूँ. अब इसमें कौन सी चीज ऐसी है? उनको ये पता चला कि मेरे पास रॉ मटेरियल जो है वो काफी सारा पड़ा हुआ है, राइट, इन माई स्टोर्स. अब ये रॉ मटेरियल मुझे इतना नहीं लगता है. फॉर वन मंथ मे बी आई रिक्वायर 100 केजीज ऑफ सम पीवीसी प्लास्टिक, अगर हम लोग टूथब्रश बना रहे हैं तो. सो मुझे 100 केजी लगता है और मेरे पास 500 केजी पड़ा हुआ है. 500 केजी पड़ा हुआ है, इट मींस 400 केजी एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल इज देयर विथ मी. अब इस 400 केजीज एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल का मुझे करना क्या है? कुछ नहीं करना है, ये वेस्ट पड़ा हुआ है. इसके ऊपर मैंने पैसा लगा रखा है, मेरा वर्किंग कैपिटल ब्लॉक हो चुका है. अब इसके ऊपर का मुझे इंटरेस्ट भी नहीं मिल रहा है. सो व्हाट आई विल स्टार्ट डूइंग, आई विल स्टार्ट रिड्यूसिंग द इन्वेंटरी. वहां पे फिर इन्वेंटरी का एक टर्म आ गया, इन्वेंटरी कंट्रोल. फ्रॉम 500 केजीज आई स्टार्टेड स्टोरिंग ओनली 100 केजी. और जैसे ही 25th डे किसी भी मंथ का आता था, आई स्टार्टेड रिप्लेसिंग विद 100 केजीज अगेन. आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? So 25th, every 25th day of every month, I used to get 100 kgs of raw material. मैंने सप्लायर को बता के ही रखना शुरू कर दिया कि 25th day को 100 kg raw material आप लोग मुझे भेज देना है, I'll pay you for that. इससे क्या हुआ? Whatever money was blocked in 400 kgs, this is one single example I'm giving you. Just think of it, there are thousands of such raw materials for a particular company. अगर आप लोग आंख बंद करके एक फोर व्हीलर कंपनी भी देखोगे, एक फोर व्हीलर कार सोचने की कोशिश करोगे कि हाउ इट इज मैन्युफैक्चर्ड, देयर आर थाउजेंड्स ऑफ कंपोनेंट्स यूज्ड. अब इन सब को स्टोर करना मींस देयर आर लाख्स एंड करोड़ ऑफ रुपीस इन्वेस्टेड. अब इन सबको अगर आप लोग स्टोर तो कर रहे हो बट उसका यूज नहीं कर रहे हो तो वो क्या हो जाएगा? वेस्ट आ गया. तो अगेन लीन मैन्युफैक्चरिंग उसमें आ गया, उसने वेस्ट कम करना शुरू किया, आपने इन्वेंट्री कंट्रोल करना शुरू किया, आपके पैसे बचने शुरू हो गए. जब आप वर्किंग कैपिटल के बारे में बात करते हो फाइनेंस में, तो हाउ वर्किंग कैपिटल कैन बी इंक्रीज्ड? वर्किंग कैपिटल कैन बी इंक्रीज्ड बाय कंट्रोलिंग द इन्वेंट्री. तो जो 400 किलो में मेरा पैसा अटका रहता था पूरे साल भर, वो मैंने निकाल दिया. वो पैसा मैंने यूज करना शुरू किया एक टेक्नोलॉजी इंप्रूवमेंट के लिए, सैलरी इंप्रूवमेंट के लिए, क्योंकि लोगों का स्किल बढ़ रहा था. स्किल बढ़ रहा था मतलब उसके साथ साथ देवर गिविंग मी मोर आउटपुट. मोर आउटपुट मींस देवर एक्सपेक्टिंग मोर मनी, राइट? ऐसे धीरे धीरे ये सब चीजें बढ़नी शुरू हुई. एंड दिस इज अ फ्लो ऑफ ऑपरेशन, सॉरी प्रोडक्शन मैनेजमेंट, राइट? आप लोगों को ये समझ में आया है मैंने क्या कहा है? यस सर. यस सर. यस यस. नाउ थिंक ऑफ
our house. अपने खुद के बारे में सोचिए, अपने घर के बारे में सोचिए. Whenever you want to buy groceries, ग्रोसरी में एक सिंपल सा एक प्रोडक्ट है जो आप लोग काफी ज्यादा कंज्यूम करते होंगे, बिस्किट्स, राइट? बिस्किट्स के पैकेट्स आप लोग लेके आ गए. नाउ आप लोग ग्रोसरी के लिए गए, आप लोगों ने उसको कहा कि मुझे 10 पैकेट्स बिस्किट दे दीजिए. इन अ मंथ आप लोग सिर्फ एक ही बार खरीदते हो, 10 पैकेट्स ऑफ बिस्किट आप लोगों ने खरीद लिए, उसमें से आप लोगों ने 7 पैकेट्स तो खा लिए, 3 पैकेट्स जो बचे थे उसका एक्सपायरी डेट बहुत पास में था, बट आपने उस पर ध्यान नहीं दिया और वो 3 पैकेट्स एक्सपायर हो गए. अब ये 3 पैकेट्स बिस्किट कैसे 10 रुपीज ईच आपके वेस्ट हो गए. इट मीन्स आपका वेस्ट कितना हुआ घर के अंदर, 30 रुपीज फॉर दैट पर्टिकुलर मोमेंट, फॉर दैट पर्टिकुलर मंथ, फॉर वन रॉ मटेरियल और फॉर वन प्रोडक्ट, राइट? ऐसे ही अगर आप बाकी चीजें देखना शुरू करोगे तो आप लोग महीने में कम से कम 400 से 500 चीजें आप वेस्ट कर देते, 500 रुपए वेस्ट कर देते हैं, राइट? इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग इन्वेंट्री मैनेजमेंट बीच में लाते हैं, विच विल बी द फोर्थ टॉपिक ऑफ योर कोर्स. अच्छा, अब इसमें काफी सारी अलग अलग टेक्नोलॉजी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, विच विल कम अंडर सेकेंड चैप्टर. बट अभी हम लोग हिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं कि ये एक छोटा सा मैंने आपको फ्लो चार्ट में बताया कि हिस्ट्री कैसे स्टार्ट हुआ. इट स्टार्टेड फ्रॉम 1750 एंड नाउ ये चार्ट भले 2000 तक दिखाया गया है, बट देन आफ्टर 2000 वी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इंडस्ट्री 4.0 और इंडस्ट्री 4.0, राइट? अभी जो भी आप लोग हाल फिलहाल में बातें सुन रहे हो, इंडस्ट्री 4.0, इंडस्ट्री 4.0, मार्केटिंग 2.0, ये सब चीजें हैं रेवोल्यूशन की. इट मीन्स अभी फोर्थ रेवोल्यूशन चल रहा है इंडस्ट्री का. फर्स्ट रेवोल्यूशन, सेकंड रेवोल्यूशन, थर्ड रेवोल्यूशन एंड नाउ इट इज फोर्थ. फोर्थ रेवोल्यूशन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? सॉफ्टवेयर्स. वी आर टॉकिंग अबाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. कोरोना हो चुका है, कोरोना इज देयर इन द मार्केट. नाउ बिकॉज ऑफ कोरोना ऑल द पीपल, द लेबर इज अफ्रेड ऑफ गोइंग टू द फैक्ट्रीज. उसकी वजह से प्रॉब्लम ऐसा हुआ है कि काफी सारे फैक्ट्रीज बंद हो गए हैं. डे बिफोर यस्टरडे यू माइट हैव हर्ड होटल हयात, प्रेस्टिजियस होटल इन मुंबई, वो बंद हो गया. वो बंद हो गया मतलब क्या हुआ, उसके जितने भी लेबर्स थे उनको काम मिलना बंद हो गया, उनका जो इनकम था वो बंद हो गया, राइट? नाउ दिस इज अ स्मॉल इफेक्ट ऑफ कोरोना. सेम इफेक्ट हैज बीन डन ऑन इंडस्ट्री ऑल्सो. वहां पे लेबर अगर जा नहीं रहे तो फिर हु विल वर्क? सो इंडस्ट्रीज, द पीपल और द एंटरप्रेन्योर्स हैव स्टार्टेड thinking. Now humans are not there, or humans are not ready, or maybe a day will come where humans cannot come out of their house. अब ऐसे समय में output तो मिलना ही चाहिए मुझे, मेरी factory तो चलनी चाहिए, because I am doing this business from so many years. Maybe ancestral business है मेरा, मैं all of a sudden बंद तो नहीं कर सकता. So I need to think about improvement. And how this improvement will be done? Automation. Automation हो गया, अब मैं सोचूंगा कि automation हो तो गया, but I want to control all the machines फ्रॉम माई होम, राइट? जैसे अभी आप लोग कहीं पे भी, अभी आप लोग अपने घर पे बैठे हो तो भी आई कैन चेक व्हाट इज हैपनिंग इन द इंस्टीट्यूट. व्हाट एवर कैमरास और द सीसीटीवीज आर इंस्टॉल्ड देयर, उसका जो भी कंट्रोल है वो मैं अपने मोबाइल से देख सकता हूँ. ये तो आप लोगों को पता रहेगा. इसी टाइप से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू पीपल हैव स्टार्टेड कंट्रोलिंग द मशीन्स, एंड दैट इज इंडस्ट्री 4.0. सो यूज ऑफ कंप्यूटर्स इन टू ऑपरेशंस प्रोडक्शन to increase the productivity of any machine is called as industry 4.0. समझ में आया? I don't know whether you have seen toothpaste coming in aluminium foils. अभी toothpaste किस में आती है? उसका packet किस में क्या रहता है? वो material का use होता है? Toothpaste. हाँ सर, वो aluminium foil में आता था पहले. अभी प्लास्टिक ही यूज़ करते हैं मोस्टली. बट एल्यूमिनियम फॉइल आप लोगों ने देखा है? मतलब वो देखा था क्या? बिकॉज़ वी हैव सीन, बट आई डोंट नो वेदर योर जनरेशन हैव सीन इट और नॉट. आपने देखा था क्या? अच्छा, yes. अच्छा, दैट इज अ सिंपल एग्जांपल. इनिशियली दे यूज एल्यूमिनियम टू मेक द बॉक्स ऑफ दैट टूथपेस्ट, राइट? अब एल्यूमिनियम से नाउ दे हैव स्टार्टेड यूजिंग प्लास्टिक. What must be the reason? To reduce the cost. Aluminium mehenga hai, plastic bahut sasta hai.
तो उन लोगों ने कॉस्ट और कम कर दिया। आप समझ में आ रहा है आपको कि कैसे कैसे वो लोगों ने इतना ज्यादा इंप्रूवमेंट कर दिया कि हर चीज अभी सोफिस्टिकेटेड हो रही है और हर चीज में कॉस्ट कंट्रोल का जो कॉन्सेप्ट है उससे आपका प्रोडक्टिविटी बढ़ते गया। एंड वी आर टॉकिंग अबाउट एफिशिएंसी। सो एल्यूमिनियम से हम लोग आ गए अभी प्लास्टिक पे, राइट। अब इसमें एक छोटा सा एग्जाम्पल है, अगर आपको अच्छे से याद होगा, आई डोंट नो वेदर यू रिमेम्बर और नॉट, उसका जो माउथ रहता है टूथपेस्ट का वो पहले छोटा रहता था, अब वो माउथ बड़ा हो गया है। उसी टाइप से आप जो सॉस खरीदते हैं मार्केट में, वो जो सैशे में खरीदते हैं, उसका भी जो माउथ है वो बड़ा आने लग गया है। हैव यू एवर ऑब्जर्व दिस? आई डोंट थिंक यू माइट हैव ऑब्जर्व्ड, बट डेफिनेटली जस्ट चेक। अब जो आता है उसका माउथ थोड़ा सा बड़ा रहता है, व्हाट मस्ट बी द रीजन? इसमें भी एक साइकोलॉजी है। इंडस्ट्रियलिस्ट ऑलवेज थिंक अबाउट कंजम्पशन ऑफ देयर प्रोडक्ट। जितना ज्यादा कंजम्पशन रहेगा उतना ही ज्यादा आपका सेल होगा, ये तो आपको पता है, राइट। सो मान लीजिए कि मैंने आपको एक प्रोडक्ट बेचा और वो काफी सालों तक चलता रहा, तो आप लोग दूसरा प्रोडक्ट खरीदोगे क्या? नो, यू आर नॉट गोइंग टू बाय अ न्यू प्रोडक्ट। सो व्हाट दे हैव स्टार्टेड डूइंग इट नाउ, दे हैव स्टार्टेड चेकिंग द पॉसिबिलिटीज ऑफ कंजम्पशन ऑफ दैट प्रोडक्ट, कि कितना ज्यादा कंज्यूम होगा और कैसे कंज्यूम होगा। एडवर्टीजमेंट के थ्रू वो आपको कहते हैं कि आप लोगों ने 3 बार हफ्ते में अपने बाल धोने चाहिए। 3 से उन्होंने बोला कि नहीं, आपको एफिशिएंसी चाहिए तो 6 बार धोने पड़ेंगे। कोविड का जो अभी वैक्सीन आया है वो एक वैक्सीन लेने से काम नहीं चलेगा, आपको 2 वैक्सीन लेने पड़ेंगे, मतलब 900 × 2 तो आपको 1800 rupees पे करना पड़ रहा है। यू ट्राई एंड अंडरस्टैंड हाउ इट हैपेंस, राइट। सिमिलरली टूथपेस्ट का जो माउथ था वो पहले छोटा आता था, राइट। अब इसमें कोलगेट जो कंपनी है, आपको पता है कोलगेट कंपनी? कोलगेट इज द ओल्डेस्ट कंपनी। कोलगेट कंपनी में एक वर्कर था, उस वर्कर ने एक बार अपने प्रोडक्शन इंजीनियर को एक सजेशन दिया। ही सेड कि सर मैं आपको एक सजेशन दूं, उसने कहा कि यस डेफिनेटली। नाउ ही सेड कि सर अगर हम लोग ये जो टूथपेस्ट जहां से बाहर आता है उसका अगर हम लोग साइज बढ़ा दे, ट्राई एंड अंडरस्टैंड, अगर हम लोग उसका साइज बढ़ा दे तो हम लोगों का जो सेल है वो ऑलमोस्ट 5 to 10 times बढ़ जाएगा। अब इंजीनियर ने कहा ये तो पागल लेबर है, ये वर्कर है, इसको क्या अक्कल है? एंड हाउ कैन ही से दैट इतने से साइज बढ़ाने से, कुछ एमएम में अगर हम लोगों ने साइज भी बढ़ा दिया तो उसका आउटपुट सेल बढ़ जाएगा इतने टाइम्स। फिर भी ही इन्फॉर्म दिस डिसीजन टू हिज सीनियर्स, जो डिजाइन इंजीनियर्स रहते हैं उसको उसने इन्फॉर्म किया, एंड ही डिडंट नेग्लेक्ट दैट। और कोलगेट ने सबसे पहले ये इंप्लीमेंट किया, दे इंक्रीज द साइज ऑफ दैट होल। अब आप साइकोलॉजी देखिए, आप लोग नींद में यू प्रेस दैट पेस्ट एंड इयर्स टुगेदर यू आर प्रेसिंग दैट विद द सेम प्रेशर, यस और नो? बचपन से लेके आज आप लोग 21-22 साल के हो, 22 साल तक अगर आप लोग उसको प्रेस कर रहे हो, मतलब इट इज वेरी हैंडी नाउ, आपके वो दिमाग में बैठ चुका है कि आपको कितना प्रेस करना है, राइट। बट पहले साइज छोटा था, उतने ही प्रेशर से थोड़ा सा पेस्ट बाहर आता था। नाउ साइज हैज इंक्रीज, यू आर अप्लाइंग द सेम प्रेशर एंड यू आर नॉट द सिंगल इंडिविजुअल, वी आर मे बी 139 crores नाउ इन इंडिया एंड वी आर हाउ मेनी crores इन द वर्ल्ड? समझ में आ रहा है? यस सर। इट मींस सेल कितना बढ़ गया होगा एक छोटे से सजेशन से। उस लेबर को उन लोगों ने प्राइस दिया ऑफ 1 lakh rupees। कैन यू अंडरस्टैंड? 1 lakh rupees को उसको प्राइस दिया, और किस चीज के लिए प्राइस दिया है? एक छोटे से सजेशन के लिए। एंड दैट हैज इंप्रूव्ड द आउटपुट। सो दीज आर द इंप्रूवमेंट्स इन द प्रोडक्शन। ये हिस्ट्री है ऑपरेशंस एंड प्रोडक्शन एंड ऑपरेशंस मैनेजमेंट की। पहले इसको प्रोडक्शन कहा जाता था, जब प्रोडक्शन कहते थे तब ये इसमें टेक्नोलॉजी ज्यादा यूज नहीं होती थी। नाउ वी हैव स्टार्टेड यूजिंग द टर्म ऑपरेशंस,
ऑपरेशंस के साथ साथ हम लोग एक और टर्म यूज करते हैं सप्लाई चेन मैनेजमेंट, बट जब हम लोग ये प्रोड्यूस कर लेते हैं तो आप लोग सोचते होंगे कि सप्लाई चेन का रोल रहता है, बट देन सप्लाई चेन मींस लॉजिस्टिक्स, सप्लाई चेन इज इन शॉर्ट लॉजिस्टिक्स ऑफ दैट प्रोडक्ट। तो जो भी लॉजिस्टिक रहता है स्टार्टिंग फ्रॉम रॉ मटेरियल और मे बी आई टेल यू फ्रॉम आइडिया जनरेशन, द मोमेंट आइडिया जनरेट्स इनटू योर माइंड वहां से ये लॉजिस्टिक का काम शुरू हो जाता है, राइट? एंड टिल दैट प्रोडक्ट गोज टू द कस्टमर, दिस कंप्लीट थिंग इज कॉल्ड एज लॉजिस्टिक्स, राइट? सो इसका स्टडी हम लोग कहते हैं स्टडी ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट। सो मैंने आपको ऑपरेशंस के हिस्ट्री के बारे में बताया, ऑपरेशंस के बारे में हम लोगों ने देख लिया थोड़ा सा, जस्ट वी हैव स्टार्टेड टुडे, वी विल लेटर ऑन सी मेनी मोर थिंग्स। आई विल जस्ट शेयर वन वीडियो ऑन हिस्ट्री, हाउ हिस्ट्री हैज चेंज्ड। Can you see the screen now? Yes, sir. From Silk Roads to globalized, integrated supply chains, things have changed a lot in our industry. Let's take a look, starting with the first steps in supply chain innovation. By the 18th century, trade routes evolved, and the first international production network was established. How else were people around the world supposed to get their rum? When the Industrial Revolution began, the new technologies brought bigger shipments. And to move all those goods, new modes of transportation were needed. Steamships came first. Early planes, trains, and automobiles followed. The 20th century brought us product standardization and assembly lines, as well as other new ways to store, move, and track goods. World War II led to operations research and supply chain engineering. Meanwhile, pallets and steel shipping containers allowed for larger shipments. In 1967, we got our first taste of computerized inventory management and forecasting. And less than 10 years later, UPC barcodes simplified inventory tracking. The new efficiencies from large containers and computerized management and tracking made just-in-time and lean manufacturing possible. Supply chains have advanced even further in the last 10 years through technology innovation. In the mid-2000s, Oracle began acquiring leading supply chain management applications. Steamships and Silk Roads, organizations will have to adapt. Interested in learning more? Call Inspiraj for more on how to build a modern integrated. Yeah, so that was a small video on the development of supply chain. We will stop here, but then before that, I'll give you 2-3 minutes to ask your queries. You may ask your queries. What we learned today is something about operations, how the products are manufactured, iska development jo tha wo kaisa hua hai, supply chain, abhi we have not yet started supply chain. So don't worry if you do not understand whatever I've said or whatever I've shown you in the video. But henceforth, we will definitely learn about the quality, the lean management system, the quality improvement systems in this particular chapter from next lecture onwards. Yeah, you may ask your queries. This is again a compulsory external subject where 50 marks internal and 50 marks external will be there, and you need to appear for your MCQs, like multiple choice question exam for your finals. For internals, you need to complete your CCs, concurrent evaluation, which very soon we'll launch on our website. Yeah, any questions? No questions? No, sir. No doubt. Fine. I hope no doubt, next session, definitely you will have questions when you start studying this topic, right?
आप लोग पढ़ना शुरू करेंगे तब आपको प्रॉब्लम्स आएंगे एंड देन यू विल स्टार्ट आस्किंग मी अनलेस एंड अंटिल यू स्टडी आई डोंट थिंक यू विल गेन यू विल गेट एनी प्रॉब्लम्स और एनी क्वेरीज बट देन स्टार्ट आस्किंग एनी अदर थिंग व्हिच यू वांट टू डिस्कस विद मी देयर आर 2-3 मिनट्स लेफ्ट विद अस स्टिल एनी अदर थिंग व्हिच यू वुड लाइक टू डिस्कस रिगार्डिंग योर करिकुलम रिगार्डिंग एनीथिंग एल्स मोहित सर प्लीज स्टॉप रिकॉर्डिंग